क्या आपको मालूम है कि बैक वक्त सबसे ज्यादा बच्चों की पैदाइश जो सब जिंदा भी बच गए का रिकॉर्ड किस खातून के पास है ये कोई ज्यादा पुरानी बात नहीं बल्कि मई 2021 में माली से ताल्लुक रखने वाले जोड़े अब्दुल कादिर अरबी और हलीमा सीसी के हां मराकश में बैक वक्त नौ बच्चों की पैदाइश हुई थी ये दुनिया में पहला मौका था जब बैक वक्त पैदा होने वाले नौ बच्चे जिंदा बचने में कामयाब हुए और इसी वजह से उनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज हुआ इससे कबल बैक वक्त सबसे ज्यादा जिंदा बच जाने वाले बच्चों का आलमी रिकॉर्ड अमेरिका की नादिया सुलेमान के पास था जिनके यहां 2009 में आठ बच्चों की पैदाइश हुई थी अब पैदाइश के उन्नीस माह बाद ये बच्चे मराकश से अपने आबाई वतन माली चले गए हैं इन बच्चों पांच लड़कियां और चार लड़के की पैदाइश हमल के तीसों हफ्ते में ऑपरेशन के जरिए हुई थी हलीमा और उनके शौहर बच्चों की पैदाइश से कबल माली हुकूमत की मुआवनत से मराकश गए थे ताका माँ को खसूसी तिब्बी निगदाश्त फ़राहम की जा सके बच्चों की पैदाइश के लिए तीस डॉक्टरों और दीगर अमले की टीम ने काम किया था इस वक्त ये ख़दशा ज़ाहिर किया गया था किबल्ल अज वक्त पैदाइश के बायस इन बच्चों को मुख्तलिफ़ तब्बी मसाइल का सामना हो सकता है और यही वजह है कि ज़िंदगी के इब्तदाई महीने उन्होंने अस्पताल में गुजारे इस अस्पताल में एक ख़ूसी मेडिकल फ़्लैट इन बच्चों के लिए बनाया गया था जहां वो अपने वाले के साथ मुक़ीम रहे अब उन्नीस माह बाद ये नौ बच्चे पहले से ज़्यादा सेहतमंद हैं और अपने मुल्क वापस लूट गए हैं मई 2022 में बच्चों की पहली सालगिरह के मौके पर उनके वालिद अब्दुल कादिर अरबी ने बताया था कि अगरचे इतने ज़्यादा बच्चों की परवरिश आसानी नहीं थी मगर ये देखकर अच्छा लगता है कि तमाम बच्चों की सेहत मिसाली है जिसको देखकर हम सब कुछ भूल जाते हैं उन्होंने बताया कि हर बच्चे की अपनी मुनफरद शख्सियत है कुछ खामोश रहते हैं जबकि दीगर ज़्यादा शोर मचाते हैं कुछ की ख़्वाहिहिश होती है कि उन्हें हर वक्त गोद में उठाया जाए उनका कहना था कि बच्चों की वजह से वो माली में बहुत ज़्यादा मकबूल हो गए हैं और लोग उन बच्चों को अपनी नज़रों से देखना चाहते हैं